हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। टुडे वी रीड साउंड ऑफ ई की ध्वनि। लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने देखा ए की ध्वनि के बारे में, इंग्लिश के 5 वॉवेल्स ए ई आई ओ यू। आज हम ई के बारे में पढ़ेंगे, तो देखते हैं ई के अलग अलग साउंड। जब छोटी ई किसी भी वर्ड में आती है तो कैसे प्रोनाउंस करते हैं। फॉर एग्जाम्पल्स, इंग्लिश 11, एग्जाम्पल इलीट, इंगेजमेंट। इन्हीं सभी वर्डों में छोटी ई का प्रोनाउंस हो रहा है। अगर किसी वर्ड में ई डबल ई आए तो उसको प्रोनाउंस बड़ी ई से किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, ही, कीप, वीक, सी, वीक, वी। ही और वी के साथ ई का प्रयोग हो रहा है तो बड़ी ई का ही साउंड आ रहा है, ही और वी। कीप और वीक के साथ डबल ई का प्रयोग हो रहा है, तब भी बड़ी ई का ही साउंड आ रहा है। और वीक और सी में ई ए का प्रयोग हो रहा है, तब भी बड़ी ई का ही साउंड आ रहा है। अगर किसी वर्ड में ई आए तो उसको ए से प्रोनाउंस करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, पेन, हैंड, एंटर, एंट्री, एल्वो, एक्स्ट्रा। जैसे जैसे आप वर्डों को देखोगे वैसे वैसे आप समझोगे कि इसको ऐसे प्रोनाउंस करना है। हमने यहाँ पे 3 साउंड के बारे में जाना, छोटी ई, बड़ी ई, ए के बारे में। अब आगे वीडियो लेक्चर में हम आई के बारे में जानेंगे। मोर वीडियो लेक्चर, प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। प्लीज़ गाइज मुझे सपोर्ट करो, मुझे आगे बढ़ाओ। मैंने अपना नया चैनल खोला है, मैं आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाती रहूँगी। प्लीज़ गाइज।